फर्ज करें कि आप रात को 3 बजे वीडियो एडिट कर रहे हो और अचानक आपको ये आवाज़ सुनाई। लेट मी टेल यू स्टोरी। बीइंग एज अ कंटेंट क्रिएटर मैं जगह जगह शूट करने जाता हूँ, डिफरेंट लोगों से मेरा इंटरेक्शन होता है और दिन की सारी मेहनत और इस प्रोसेस को मैं रात को एडिट करता हूँ। और तभी रात को 3 बजे अगर मुझे ये आवाज़ सुनाई दे तो वही काम के साथ साथ नींद भीग गई। अब इसका सोल्यूशन चाहिए। थोड़ी सी रिसर्च और कुछ दोस्तों से पूछने के बाद मुझे पता चला अल्जाइद गैलिया के इस ह्यूमिडिफायर के बारे में, जिसे लगाने के बाद फराटे खत्म, नींद पूरी और अब काम होगा विदाउट इंट्रैक्शन, क्योंकि इसके साथ हमें मिले ये 3 अलग अलग फ्रेग्रेंसेस जिन्हें हम अपने मूड और इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग यूज कर सकते हैं। और इसके 3 फायदे हुए। फर्स्ट, फराटों से छुटकारा। सेकंड, हर तरफ खुशबू ही खुशबू। और थर्ड, वर्क स्पेस की लुक ही चेंज हो। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम अभी जाके ऑर्डर करें और एक तीर से 3 शिकार करें।